बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर वाफियत से होंगे, जहाँ भी होंगे ठीक ठाक होंगे। नाज़रीन किराम, मोस्टली कैंडिडेट जो है GHQ की जो रावलपिंडी सेंटर्स के टाइपिंग टेस्ट और इंटरव्यू है उनके बारे में पूछ रहे हैं। सो नाज़रीन किराम, आज की वीडियो में मैं आपको अपडेट्स दूँगा, ठीक है, ताज़ा तरीन अपडेट्स टाइपिंग टेस्ट और इंटरव्यू के बारे में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर मेरी यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और बहुत सारे कैंडिडेट्स जो है वो कमेंट्स कर रहे हैं और कमेंट्स में ये कहते हैं कि टाइपिंग टेस्ट और इंटरव्यू 4 दिन के अंदर अंदर हो जाते हैं। सो नाज़रीन किराम, ये आपकी बात ठीक है। यूजुअली तकरीबन 7 डेज़ के अंदर अंदर ये सब कुछ ख़त्म हो जाते हैं, बट लेकिन रावलपिंडी सेंटर्स के जो टाइपिंग टेस्ट और इंटरव्यू है अभी तक यानी कि किसी भी कैंडिडेट को मैसेज नहीं मिला। और मैंने ख़ुद भी आज GHQ की जो रिक्रूटमेंट टीम से उनसे रब्ता किया है। उनका कहना है कि हमने अभी तक जो है रिज़ल्ट जो है वो कंपाइल नहीं किया है। मैंने आज 3 PM को कॉल किया था GHQ हेडक्वार्टर्स। उनका कहना है कि हमने जो है पूरा रिज़ल्ट जो है वो कंपाइल नहीं किया है और इंशाल्लाह अपकमिंग डेज़ में एक्सपेक्टेड है जो शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट हो उनको मैसेजेस और कॉल जो है एक्सपेक्टेड है। सो नाज़रीन क्या मैं आपको ये बताता चलूँ कि रावलपिंडी सेंटर्स के जो जितने भी कैंडिडेट्स हैं, किसी भी कैंडिडेट्स को अभी तक किसी भी किस्म के मैसेज या कॉल्स नहीं किया गया। सो नाज़रीन किराम, आप जो है इसके जो है टेंशन न लें। आज मैंने रब्ता किया है और आप ख़ुद भी रब्ता कर सकते हैं उनसे इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। सो ड्रेसिंग के बारे में पूछ रहे हैं। देखिए नाज़रीन किराम, मैं आपको ड्रेसिंग के बारे में ये बताता चलूँ। इसके लिए कोई स्पेसिफ़िक ड्रेसिंग मैं आपको सजेस्ट नहीं कर सकता कि ये आप स्पेसिफ़िक यानी कि ये ख़ास ड्रेसिंग करके चले जाइए, बट आपके जो कपड़े हैं साफ होने चाहिए और जो इम्प्रेसिव हो, बस इतना ही काफ़ी है, ठीक है। सो नाज़रीन किराम, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको इसी तरह इंफॉर्मेटिव वीडियो जो है हर वक्त मिलता रहे। लेकिन नाज़रीन किराम, अगर आप सेटिस्फाइड नहीं है तो आप ख़ुद भी जो है GHQ की जो रिक्रूटमेंट टीम है उनके साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।